मंगेश भाऊ, ये जेटू का चार्जिंग सॉकेट डालने का चालू मदरबोर्ड है, कस्टमर का है, ऐसा रीपिंग कैसे डालेंगे, आसान तरीका है। इसको पहले तो निकालेंगे अपन, पेस्ट लगा के निकाल देंगे। इसी स्टैंड को रखेंगे थोड़ा सा, चालू मशीन फुल कर देंगे, 0 कर देंगे। सर टूटा बैठ जाओ, इसको पहले निकालेंगे। इसके बाद में माइक है, जेटू का है। इसके बाद में माइक को क्या होता है, अपना थोड़ी भी गर्म हवा लग गई ना, स्टार्ट हो जाता माइक। कस्टमर क्या बोलता, आवाज़ चार्जिंग सॉकेट खुद चला देते हैं हम, माइक की आवाज़ ही नहीं देती। इसको भी अपन निकाल देंगे। निकाल दिए, सॉकेट निकाल दिए। इसको क्या करेंगे, पॉइंट क्लीन कर देंगे। पॉइंट खराब ही दिख रहे इसके पहले, पेस्ट हवाए रखे, क्लीन करेंगे पहले। क्लीन, इसके बाद सॉकेट लेंगे। कौन सा अपने पास ये वाला राइट है ना। तो थोड़ा क्या करेंगे, पेस्ट लगा देंगे। पेस्ट लगा के थोड़ा कटिंग मार देंगे, हल्का पानी भरा कर देंगे। मारने का थे, इसको एक बहुत भारी आइडिया है अपने पास, जबरदस्त। USB लेने की अपनी, USB कॉर्ड क्यों लेने का मालूम क्या, बिटाने के लिए। हाँ, बिटाने अपनी, हाँ क्यों लेने का, खराब हुआ कॉर्ड लेने का, बीच में का जलना नहीं बोल, खराब हुआ कॉर्ड ले लेने का, बीच में का जलना नहीं बोल। इसके नीचे खुला है सब, हॉट गन की हवा लगी तो ये जल जाएंगे। फाइबर में जलने वाला रहा तो बिटा सकते हैं, आसानी से बिठा सकते। इसमें क्या करने का, अपने इसमें डाल देने का, डाल दिए। पकड़ने भी आता, बस 10 सेकंड के अंदर सॉकेट बढ़ जाता। जेटू है अपना, चालू फोन है। बढ़ गया, इसको बोलते हैं। ऐसे काम आएगा 5 सेकंड, 5 ट्रैक विजिट करा लो। चिपक गया अंदर का चिपक गया अंदर का कौन सा, अंदर का भी सही सलामत है, जला नहीं कुछ नहीं, साफ काम भी होता, कस्टमर भी खुश होता, सर आप चेक करो ना सर, अपना काम भी सही होता। अब इसको क्या करना पड़ेगा, रिसोर्ट कर देंगे बारीक छोटे से, सामने के पॉइंट रिसोर्ट कर देंगे। थोड़ा हल्का सा लगेंगे कपड़ा, गरम नहीं हो सकता। नहीं होने रंग भी कसी रहा है टी शर्ट हो मिल गए पानी।
चलो